हाय फ्रेंड्स, मैं हूं धीरज और मैं आज आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में मैं आपको 75 किलोवाट का मतलब 100 एचपी का हमारा जो स्टार्टर है वो प्रॉब्लम कर रहा है, वो किस तरीके से प्रॉब्लम कर रहा है और उसका क्या सॉल्यूशन है, मैं आज इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। तो ये हमारा स्विच बोर्ड है जो पैनल का पूरा इधर स्विच दे दिया है। तो देखिए फ्रेंड, ये जो है ये हमारा 100 एचपी का एक बार स्टार्टर बस है दबाना। जो कि प्रॉब्लम कर रहा है। तो देखिए किस दबाओ ना तरीके से एक बार। प्रॉब्लम कर रहा है, मैं अभी आपको बताता हूँ। तो चलिए इसको एक बार अपन चालू करेंगे। हम्म। देखिए इसको जैसे ही चालू कर रही है इस बस। तरीके की आवाज कर रहा है, ये फड़फड़ा रहा है और बंद थोड़ा करो। साउंड भी इसमें आ रहा है। तो इस तरीके की ये आवाज कर रहा है। तो हम इसको अभी किस तरीके से इस आवाज को बंद करेंगे मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए ये हमारे पैनल का एसीबी है, मतलब मेन हमारा ब्रेकर है। तो इसको हमको काम करने से पहले पैनल के अंदर इसको बंद कर लेना होता है। तो ये हमारे यहाँ का जैसे खराब है करके हम अभी क्या करेंगे, जो हमारा स्टार्टर का मेन एमसीबी है उसको हम पहले बंद कर लेंगे। तो ये मेन एमसीबी को हम अभी बंद कर देते हैं। वैसे ये छोटा एमसीबी बंद है, लेकिन आपको मैं बता रहा हूँ इस तरीके से आपको इसको भी बंद कर लेना है। तो देखिए अभी हमको क्या करना है, जब हमने जैसे एमसीबी बंद कर लिया, लेकिन हमको जब भी इसमें काम करना है पूरे सेफ्टी के साथ काम करना रहता है। तो एक बार हम टेस्टर से इसमें करंट भी चेक कर लेंगे कि इसमें कोई करंट तो नहीं आ रहा है करके, क्योंकि कभी एमसीबी खराब रहता है तो इसमें करंट आ सकता है। तो देखिए इसमें अभी कोई करंट नहीं आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, अभी ये जो हमारा कॉन्टेक्टर का कवर है इसको अभी पहले हम खोल लेते हैं। तो पेचकस से हम इसको एंटी क्लॉकवाइज थोड़ा सा घुमाएंगे, क्योंकि इसमें बस लॉक रहता है, मतलब स्क्रू चूड़ी वाला नहीं रहता है। तो वो जैसे हम उसको घुमाएंगे तो ये बाहर निकल आ जाएगा। तो चलिए इसको हम निकाल देते हैं। तो देखिए ये पट्टी जो है यहाँ पे पूरा काला पड़ गया है। तो इसी कारण हमारा जो स्टार्टर है ज़्यादा आवाज़ कर रहा है और वो फड़फड़ा रहा है, क्योंकि इसमें जो आपको दिख रहा है ये काला हो गया है और इसमें पूरा स्पार्क होके ये बाबरी आ गया है। तो वो प्रॉपर चिपक नहीं पा रहा है और वो फड़फड़ा रहा है। तो हम इस पट्टी को हमको साफ करना रहता है। तो हम एक एक करके अभी तीनों कवर को हटा देते हैं। वैसे ही इसको भी एंटी क्लॉकवाइज घुमा के निकाल लेंगे। तो हमारी क्रेशर लाइन में क्या होता है, कभी अगर कॉन्टैक्टर के अंदर वहाँ पे चलते चलते, जैसे हमारा जब भी मोटर चलता है तो स्टार्टर वहाँ पे चलता है तो उसमें डस्ट भी चले जाता है, तो उसके कारण भी ये इस टाइप का आवाज़ करता है। तो लेकिन इसमें मेन प्रॉब्लम तो यही है कि ये देखिए ये पूरा काला हो चुका है और इसमें पूरा बाबरी आ गया है और ये काला होने के कारण पूरा ऐसे मतलब खराब हो चुका है। तो इसको पट्टी को हमको अच्छे से पूरा साफ कर लेना है। तो एमरी पेपर से हम इसको घिस लेंगे, इसको अच्छे से साफ कर लेना है हमको। तो देखिए नोज प्लायर की मदद से हम इसको ऐसे थोड़ा सा प्लंजर को खींच के ऐसे पट्टी को तिरछा करके निकाल लेंगे। ऐसे एक एक करके हमको तीनों पट्टी को निकाल लेना है। आप हाथ से भी उसको प्लंजर को ऊपर खींच के पट्टी को तिरछा करके निकाल सकते हो। तो एक एक करके हम ऐसे अभी ये तीन पट्टी को निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हाथ से खींच के भी हम इसको निकाल सकते हैं। तो हमने अभी जैसे इसमें से तीनों पट्टी निकाल दिया है। तो वीडियो जैसे ज़्यादा लंबी हो जाएगी करके मैं आपको बस एक ही कॉन्टैक्टर का पट्टी को साफ करके बताऊंगा, मतलब एक ही कॉन्टैक्टर को मैं आपको पूरा साफ करके बताऊंगा और बाकी का उसमें नहीं दिखाऊंगा। तो चलिए फ्रेंड, इसको हम अभी एमरी पेपर से साफ करते हैं। तो देखिए ये जो नीचे वाला आपको तीन पट्टी दिख रहा है, तो इसमें क्या होता है, जैसे ये आप पेचकस से अगर इसको खोलते हो तो वो अलग भी खुल के निकल जाता है। पेचकस से हम इसको जैसे खोलेंगे तो वो निकल जाता है, लेकिन यहाँ पे जैसे जगह है मेरे को, मतलब यहाँ जगह बन रही है, तो मैं इसको जगह पे ही एमरी पेपर से एक एक करके साफ कर लूंगा। आप इसको बाहर निकाल के भी अच्छी तरीके से मतलब एमरी पेपर पर घिस के साफ कर सकते हो। तो देखिए इसको एक एक करके ऐसे हम साफ कर लेंगे। तो इसको इसको किस तरीके से पूरा साफ करना है, जैसे ये पूरा चमकने लग जाए और इसका जो है सरफेस, ये जो ऊपर वाला है ये पूरा एकदम फ्रेश हो जाए और वो एक एक जैसा लगने लग जाए, तब तक इसको हमको साफ करना है। तो ऐसे एक एक करके हम सारी पट्टी को अभी साफ कर लेंगे। और क्या होता है फ्रेंड, जैसे इसमें देखिए ये अगर पट्टी बहुत ज़्यादा अगर खराब हो जाता है तो आप उस कंडीशन में इसको, इसका नया सेट मिलता है पट्टी का, उसको मंगा के इसमें आपको डाल लेना होता है। तो अभी ये थोड़ा चलने लायक है करके मैं इसी पट्टी को थोड़ा सा साफ करके हम
मतलब इसी को लगा देंगे। तो ये स्टार कॉन्टैक्टर है, इसमें उतना ज़्यादा कोई लोड रहता नहीं है स्टार्टिंग में ही, बस ये मतलब जैसे स्टार्टिंग में इस पे लोड पड़ता है, उसके बाद जैसे हमारा कॉन्टैक्टर जो है वो मतलब स्टार्टर हमारा डेल्टा में आ जाता है तो स्टार वाला जो है ये बंद हो जाता है। तो इस कारण हमको इसका पट्टी थोड़ा अगर खराब भी है तो हम इसको अभी नहीं बदलेंगे तो चल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड, ये ऊपर वाले पॉइंट को भी हम वैसे ही साफ कर लेंगे, एक एक करके तीनों को भी देखिए इस तरीके से साफ कर लेना है। इसको साफ करने से क्या होगा, मतलब जो इसका पूरा बाबरी वाबरी जो है वो साफ हो जाएगा, और वो साफ होने के कारण पूरा मतलब हमारा जो कॉन्टैक्टर रहता है वो जैसे ही मतलब वो कॉइल इसको मतलब खींचेगा और ये जैसे पट्टी चिपक जाएगा एक दूसरे के ऊपर तो वो प्रॉपर चिपक जाएगा, और बाबरी रहेगा तो वो प्रॉपर नहीं चिपकेगा तो वो आवाज करता है। तो इसीलिए हमको इसको अभी साफ करके लगाना है। तो देखिए वैसे ही जो ऊपर वाला अभी ये आपको पट्टी दिख रहा है जो हमने अभी नोच प्लायर की हेल्प से निकाला था, ये मैंने जैसे अभी तीनों कॉन्टैक्टर का ऊपर वाला पट्टी निकाल लिया है, और एक एक करके मैं इसको अभी साफ कर लूंगा। तो इसको किस तरीके से साफ करना है, इसको भी आपको साफ करने का तरीका होता है। तो इसको कैसे साफ करेंगे, देखिए अभी ये जो मेरे पास आपको एक ये दिख रहा है ये फिल्टर है, लेकिन ये जो है यहाँ उसके ऊपर क्या है, ये सरफेस पूरा बढ़िया मतलब एक जैसा वो एक लेवल का फेस है नीचे का, और वहां पे मैंने एमरी पेपर रख के उसको पट्टी को पूरा पकड़ के मतलब दोनों पॉइंट को उसके ऊपर मैं घिस रहा हूँ। तो उससे क्या होगा, हमारा जो पट्टी है वो अच्छे से मतलब दोनों पट्टी एक जैसा समान घिसाएगा और वो प्रॉपर अच्छे से फ्रेश हो जाएगा। तो उसी तरीके से आपको पट्टी को मतलब एक एक करके सबको उस तरीके से दोनों पट्टी को पकड़ के ऐसे ही घिसना है, तो वो एक जैसा फिर हो जाएगा और वो प्रॉपर उसमें चिपकेगा। तो चलिए एक एक करके मैं सारी पट्टी को अभी साफ कर लेता हूँ। तो देखिए हमारा पट्टी अभी साफ हो गया और मैंने इस तरीके से पूरा कॉन्टैक्टर में एक एक करके लगा दिया है। और ये देखिए अभी ये ऊपर का मैंने कॉन्टैक्टर का कवर पहले वाले अभी लगा दिया है, और उसको आपको दूसरे को भी वैसे उसी तरीके से लगा लेना है। जैसे हमने एंटी क्लॉकवाइज इसको स्क्रू को निकाला था, वैसे ही अभी इसको हमको क्लॉकवाइज थोड़ा सा घुमा के उसमें लॉक कर देना है। देखिए इस तरीके से ये लॉक हो गया है, और जो आपको काला सा ऊपर वो दिख रहा है बटन टाइप का, उसको हमको दबा के देख लेना है कि हमारा कॉन्टैक्टर मूव कर रहा है कि नहीं। तो इस तरीके से हमने अभी तीनों कॉन्टैक्टर का कवर लगा दिया है और उसको हमने चेक कर लिया है। तो हमारा अभी कॉन्टैक्टर अच्छे से साफ हो गया है। तो चलिए अभी एक बार हम क्या करेंगे, अभी ये जो हमारा क्लैम्प मीटर है इसको वोल्टेज पे सेट करके तीनों फेस में प्रॉपर करंट आ रहा है कि नहीं एक बार पहले अभी चेक कर लेंगे। देखिए फेस टू फेस हम इसको अभी चेक कर रहे हैं तो ये 430 वोल्ट इसमें आ रहा है, मतलब हमारा करंट भी इसमें अच्छे से आ रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी एक बार इसको अभी अपन चालू करके भी देख लेंगे। तो चालू करके देखते हैं, और हमारा जो मीटर है क्लैम्प मीटर को एम्पियर पे सेट करके अभी हम एक फेस में इसको ऐसे लगा के रख लेंगे। आपको यहाँ पे पूरे सेफ्टी के साथ काम करना है, जैसे उसमें पट्टियों में पूरा करंट बह रहा है तो आपको पूरा ध्यान देना है कि इधर उधर आपका कोई हाथ ना लगे, इसीलिए मैंने अभी मीटर का प्रोब भी निकाल दिया है। तो देखिए एक बार हमें भी स्टार्टर को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हमारा स्टार्टर स्टार्टिंग में जैसे आवाज़ कर रहा है, ये आवाज़ जैसे हमारा इसको मतलब प्रॉपर करंट नहीं मिल रहा है करके ले रहा है, तो जैसे आवाज़ कर रहा है। तो देखिए हमारा स्टार्टिंग में मोटर 200 के ऊपर करंट लेता है, और जैसे देखिए अभी ये स्टार में चल रहा है तो हमारा इसमें 13 करंट ले रहा है। और देखिए अभी डेल्टा हो गया है, तो ये डेल्टा होने के बाद जो है हमारा मोटर जो करंट अभी कितना ले रहा है, तो देखिए डेल्टा होने के बाद हमारा मोटर अभी 24 करंट ले रहा है एक फेस में, वैसे ही दूसरे फेस में 35 जा रहा है। और ऐसे ही मतलब ये जो आपको कम ज़्यादा इसमें करंट दिख रहा है ये वोल्टेज के कारण थोड़ा बहुत रहता है, तो ये इसमें चल जाता है। और क्या होता है देखिए अभी हम जैसे इसमें अभी पूरे 6 वायर में जो मोटर का है उसमें एक एक करके करंट चेक कर लेते हैं। तो इसमें देखिए आपको ये कम ज़्यादा दिख रहा है करंट, तो इसमें क्या होता है जैसे हप्पर में हमारा जैसे अभी मोटर लगा हुआ है, तो जैसे मोटर चलने के कारण वाइब्रेशन से वह कुछ माल रहता है थोड़ा बहुत, तो उसमें वो आ रहा है, तो उसके कारण जैसे थोड़ा बहुत करंट इधर उधर जा रहा है।
तो अभी देखिए जैसे उसमें माल नहीं है तो हमारा 6 वायर में करंट 19-20 ऐसा करके ले रहा है। तो मोटर हमारा इस कंडीशन में जो करंट ले रहा है वो नॉर्मल है, तो हमारी मोटर अच्छी है और प्रॉपर हमारा करंट भी मोटर को मिल रहा है। तो इस तरीके से हमारा स्टार्टर ठीक है। बस उसमें जो आवाज़ आ रही है अभी अपन स्टार्टिंग में जैसे वो जो फड़फड़ाने की आवाज़ थी वो अभी बंद हो चुकी है, और इसमें जो अभी आवाज़ आ रही है वो हल्की आवाज़ है। तो वो इस कारण आ रही है कि उसमें क्या हो रहा है, देखिए अभी फेस में हमारा मोटर जैसे 30 करंट ले रहा है, तो उसमें जो आवाज़ आ रही है वो जैसे कोई मतलब वो प्रॉपर कॉन्टेक्टर हमारा चिपकने के लिए जब उसको करंट चाहिए रहता है वो नहीं मिल पा रहा है, इसके कारण वो थोड़ी आवाज़ कर रहा है। तो वो क्या होता है, जैसे हमारा जैसे स्विच रहता है NONC वाला, ये जैसे यहाँ पे क्रेशर लाइन में तो उसमें थोड़ा बहुत 10 भी चला जाता है, तो उसके कारण भी इस तरीके की प्रॉब्लम उसमें आती है। तो हम क्या करेंगे, अभी हमारा जो NONC वाला स्विच रहता है जो ऑन ऑफ करने का बटन, उसको एक बार हम चेक करेंगे। तो बटन को अभी एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसे इसका मीटर दे दिया है हमारा जो स्टार्टर का, तो उसमें अभी जो करंट ले रहा है हमारा मोटर जैसे 30-40 ऐसे करके 100 HP का मोटर है, जो करंट ले रहा है वो एकदम नॉर्मल है। तो इस तरीके से हमारा मोटर ठीक है। और जैसे देखिए लोड में ज़्यादा से ज़्यादा ये 60-70 तक करंट ले रहा है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है और वो अच्छे से हमारा मोटर वर्क कर रहा है। तो चलिए एक बार हम अभी हमारा जो NONC स्विच जो है अपना चालू और बंद करने का बटन, उसको भी चेक कर लेंगे। जो उसमें हल्की आवाज़ आ रही है उसके कारण उसमें आ सकती है। तो देखिए मैंने जैसे NC स्विच चेक कर लिया है, तो उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम था ऐसे ही जैसे हमारा जो आपको NO में दिख रहा है। जैसे हम इसको देखिए दबा रहे हैं तो वो प्रॉपर हमारा कंटिन्यूटी टेस्टर ग्लो नहीं कर रहा है, कभी करता है तो कभी एकदम धीमा जलता है। तो इसके कारण इसमें डस्ट जाने के कारण ये प्रॉब्लम करता है। तो हम इस दोनों को अभी बदल देते हैं। बार हम अभी स्टार्टर को चालू करके देखते हैं। तो देखिए स्टार्टर को जैसे हमने अभी चालू किया है तो ये आपको अभी कुछ भी आवाज़ नहीं आ रही है इसमें। देखिए ये चालू भी हो गया लेकिन इसमें आपको किसी प्रकार की आवाज़ अभी नहीं आ रही है। ठीक है, देखिए अभी डेल्टा में हमारा मोटर रन कर गया लेकिन इसमें कुछ भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो हमारा प्रॉब्लम इसमें अभी सॉल्व हो गया। तो चलिए फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई क्वेश्चन रहता तो आप मेरे को कमेंट करिए, उसमें मैं आपका जवाब दूंगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और ऐसी वीडियो अगर आपको रोज फॉल्ट वाली देखना हो तो आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। चलिए, थैंक यू।